بیکیٹم نہیں لینی، جیسے بیکیٹم جو مجھے رم افطاری کے لیے یا سحری کے لیے کچھ آئٹم درکار ہیں تو وہ میں لینے آیا تھا. او یار کیا بینگن ہے یار، میں نے مولی کو بخار چڑھ گیا، پتلی ہو گئی یہاں پہ آ گئی. ابھی کیلا دے تارے میرے کا تیل ہے، ایسا پاکستانی چیزیں بڑی. السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر فیصل اور یہ ہے میرا یوٹیوب چینل. آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. تو روزے چل رہے ہیں ماشاء اللہ، آپ سب کے بھی شروع ہو چکا ہوا روزہ پاکستان میں بھی. تو آپ سب کے روزے جو ہے نا وہ کیسے چل رہے ہیں؟ یو ایس اے میں تو آج دوسرا روزہ ہے، تو میں نے سوچا چلیں آج تھوڑا باہر سے نا سحری اور افطاری کی نا گروسری کی جائے. گروسری کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر بار بار جو ہے نا کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں وہ لائی نہیں جا سکتی نا، تو وہ رمضان میں تھوڑا سا شیڈول ہمارا چینج ہو جاتا ہے. ان کا تو ایز اٹ از چلتا ہی رہتا ہے، یہ تو اپنے روٹین کے مطابق چل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہاں رمضان کی اس طرح کی نہیں. لیکن یہاں پہ میں آپ کو ان شاء اللہ دکھاؤں گا جہاں پہ بہت زیادہ اہتمام ہوتا ہے. تو سیکنڈ یہ ہے کہ وہ میں نے سوچا کہ آج گروسری لے کے آئے ہیں، گروسری گھر میں جو چیزیں مجھے ضرورت ہیں سحری میں افطاری میں. تو میں ابھی نکل لگا ہوں باہر، تو آپ کو دکھاتا ہوں جس اسٹور سے میں سامان میں لینا ہے اور جو جو آئٹمیں وہاں پڑی ہوتی ہیں، جو جو ان کے ریٹس ہیں، جو طریقہ کار ہوتا ہے، وہ بس گروسری کا ہی ہے. تو سیکنڈ یہ ایک میرا ایک میسیج ہے تھوڑا سا کہ جب ہم گروسری لیتے ہیں نا پاکستان میں، جب ہم گروسری لیتے تھے نا تو وہاں پہ وہ پیکٹ جو ہوتے تھے گفٹ کے، جیسے لوگوں کو کے گھروں میں راشن جیسے بنتا ہے وہ راشن کے پیکٹ ملتے تھے، وہ لے کر لوگوں کے گھروں میں دیے جاتے تھے. اب یہاں پہ وہ سسٹم نہیں ہے، اگر یہاں پہ لے بھی لیں تو دینے کسے ہیں مجھے پتا نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ تو وہ کوئی نظر ہی نہیں آتا نہ کوئی ایسا کوئی چیز ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ اب ہم پاکستان میں ہی اس کا کچھ پلان کر رہے ہیں کہ اس کو تھوڑا سا کیا جائے، کیونکہ یہاں سے تو میری وہ انڈیکیٹ جا رہی ہے، بچے بھی بالکل ریڈی ہیں اور کچھ وہ ایک دو دفعہ لے بھی آئے ہیں سامان، تو اب چاہ رہے ہیں کہ وہ بڑے پیمانے پر لا کر تاکہ پورا مہینہ جو ہے نا وہ تقسیم ہوتا رہے. تو ہم اس سارے جو ایفرٹ ہے محنت ہے اس میں میری بھی ایک اپنی ذاتی یعنی کہ رائے ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا اس میں آپ شامل ہوں اور آپ بھرپور طریقے سے، کیونکہ یہ مہینہ بڑے برکت والا مہینہ ہے، اس میں لوگوں کو آپ نے کچھ نہ کچھ دے دیں، گیور بن جائیں، تاکہ جو ہے نا آپ کو اس کا مہینے کا پورا جو اجر ہے نا وہ اللہ تعالیٰ آپ کو دے. تو آپ اس ساری کوشش میں میرے ساتھ ہیں، تو ہم سب مل کے لوگوں کی جو لوگوں کے پاس راشن نہیں ہے، کچھ ان کے پاس کپڑے نہیں ہیں، آگے عید بھی آنے والی ہے، جب عید آئے گی ان شاء اللہ مہینے بعد، تو عید سے پہلے بھی ان کے کپڑوں کا جوتوں کا بندوبست کریں گے ان شاء اللہ. تو آپ میرے ساتھ جڑے رہے گا، آئیں چلتے ہیں، اب ہم چلتے ہیں جا کے بازار سے کچھ گروسری وائی لے گئے ہیں گھر کے لیے، افطاری کے لیے اور سحری کے لیے. آئیں چلیں. نہیں جی، ہم آ گئے ہیں ابھی ایک گروسری شاپ میں رمضان کی شاپنگ کرنے کے لیے. یہ مینگو ہے، آئی تھنک مینگو کچا کچا مینگو ہے، اور یہ لیمن کا دیکھیں. میں نے سوچا رمضان کی جو ہے نا وہ افطاری کے لیے سحری کے لیے کچھ نہ کچھ خریدا جائے. دیکھ رہا ہوں اب تھوڑا آگے چل کے دیکھتے ہیں کیا کچھ پڑا، پہلے کچھ دیکھ لیں پھر اس کے بعد اس کو نا ٹرالی میں. نہیں میں تو سامان اتنا ٹرالی تو نہیں بھرنی، لیکن یہ ہے کہ چلو جتنا کو میرا سسٹم چل جائے. یہاں سے جوس بھی لینا ہے، یہ بڑا ضروری ہوتا ہے افطاری کے ٹائم میں جوس. یار یہ جوس بہت زبردست، ویری گڈ، یہ اتنا اچھا ہے، یہ اوریجنل ہوتا ہے بالکل، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، آل نیچرل ٹوٹل لکھا ہوا پر سارا ان کا جو اس کے اندر ہے وہی چیزیں ہیں. یہاں پہ یہ دے رہے ہیں آئی تھنک 3.99 $3.99 میں لے کے گیا ہوں، یا میں اکثر بھی یہ لے کے جاتا ہوں، یہ پیا ہوں اس میں بالکل پکڑیں گے دیکھیں گے پھر بڑھا لے جائیں گے. ہر چیز کوالٹی ہے کوئی، وہ ہر چیز کی جو ان کے چیز کے جو انگریڈینٹ ہوتے ہیں نا اوپر لکھے ہوتے ہیں انہوں نے ہر چیز کس میں کتنی کیلوریز ہیں اور یہ ساری چیزیں سارے اوپر مینشن کرتے ہیں. واو ویری گڈ، واٹر میلن، پائن ایپل، وہ یار ایسے تو پیاز بھی پیا ہے کٹلے، سلاد کے لیے اچھا ہے، کچھ کاٹنے سے بندہ بچ جاتا ہے. یار یہ صحیح ہے، اچھا بڑا سارا تھوڑا کھٹا یہ میں لے گیا تھا، یہ تھوڑا کھٹا، یہ گرین ایپل آڑو، یہ ایپل جو ہے یہ ہونا یہ بہت میٹھا مزے دار ہے، یہ کھایا یہ میٹھا ہوتا ہے، یہ کھٹا نہیں ہے.
मैंने सब ट्राई कर लिए। वो जो ये वाला ना, ये थोड़ा खट्टा होगा। आलू, अब चिप्स कौन बनाएगा इसको काट के? चिप्स वाला इस बंदा ले ले, जो चीज़ कटी हो जो वो अच्छा रहता है। ये शकरकंदी, हाँ जी शकरकंदी मीन मतलब इसको आप बॉईल करें और मज़े से खाएं, बड़ी मज़ेदार है। ये पैकेट जो है पूरा, इसका रेट जो लिखा हुआ पैकेट है $4.99। ये दूसरा पटेटो आ गया, अकेला ना खाने वाला नहीं गया, पकाने वाला है। ये मैं आपको देख रहा हूँ यार, ये बड़ा ज़बरदस्त पिस्ता है। ये जो है ना केला, ये लोग ना पकाते हैं सब्ज़ी, जैसे हांडी बनाते हैं ना इस तरह पकाते हैं इसको। ये खाने वाला नहीं है, ये हार्ड है बहुत ज़्यादा, मतलब इसको ना काट के जैसे हम सब्ज़ियाँ दूसरी होती हैं ना उस तरह इसको पकाते हैं। ये देखिए ब्रोकली, ये ब्रोकली है, ये बड़ी ज़बरदस्त हेल्दी फूड है इसका, बेहतरीन चीज़ें पड़ी हुई हैं। अब तो तकरीबन ऑलमोस्ट चीज़ें पाकिस्तान में भी अवेलेबिलिटी है बड़े स्टोर में। ओ यार क्या बैंगन है यार, बैंगन चेक करें इतने हूँ पकाए कौन, इतने तो हूँ पका नहीं सकते। शिमला मिर्च देखिए सारा चेक करें, क्या चीज़ें पड़ी हुई हैं। कोई मूली को नहीं, मूली नहीं है, धनिया किया कुछ, मैंने कहा मूली को बुखार चढ़ गया, पतली होगी यहाँ पे आ गए, पालक शालक सब पड़ा हुआ है। ये देखें यहाँ पे ना इन्होंने लगाया हुआ है कस्टमर स्केल, ठीक है ना, यहाँ से अपना वज़न करें जितना लेना है खुद ही, कोई वो आपकी वो नहीं है कि वज़न करवाएँ, ये खुद ही इसमें आपने चीज़ डालनी है, यहाँ पर वेट आ जाएगा, वो अपना हिसाब लगा लें कि मैंने कितना लेना है, जितना आपको चाहिए उतना डालें और ले लें, ठीक है ना। ये बाकी जो ड्राई नट्स हैं इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, क्योंकि ये मैं लेके जाता हूँ अक्सर और अच्छी हैं ये सारी चीज़ें। लेकिन ड्राई नट अभी, हाँ ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है यार, ये बड़ी अच्छी चीज़ है, ये खजूर है, गुठली इसके अंदर नहीं होती, और ये मैंने घर रखी हुई है, दो डब्बे ख़त्म हो गए हैं। ये बहुत अच्छी है, ये यहाँ से मिलती है 4.66 बहुत अच्छी है ये। वैसे एक स्टोर और है वहाँ पर ये थोड़ी सस्ती है, लेकिन यहाँ पर इनका रेट ठीक है। ये भी चेक करें गाइस, अभी केला जी, जैसे केला है ना, ये पकाने वाले हैं सारे, ये खाने वाला, ये पकाने वाला, ये केले के छोटे बच्चे, ये है वो सारा। ये इस तरह की जो आइटम है देखिए आइटम जब बेकरी की आइटम पड़ी है ना, तो ये पीछे इनके मेक भी करते हैं, बनती पीछे ही हैं, फ्रेश बनती हैं, कोई भी आइटम जो है ना फ्रेश इनकी बन रही है। ये देखेंगे क्या बना हुआ हैवी सा था ये वाइज, ये सब इनका ना पीछे बेक करते हैं और फ्रेश चीज़ें, उनको हाल लगाने से ना पता चल रहा है कि नरम है और अच्छी हैं, टेस्टी होती है। मैंने लेके जाता हूँ, मुझे बड़ा अच्छी लगती है, इनका टेस्ट बहुत अच्छा है, इसमें वो बटर शटर लगा होता है, ये बड़ी अच्छी चीज़ें बनी हुई यार। कुछ चीज़ होती हैं कभी वो खाने में बंदा ले लेता है, तो वो ये जैसे ये बना हुआ, ये रोटी है कोई ब्राउन जो है ना रोटी है, कभी घर रखी हो हल्की तवे पे गर्म करें और इसको खाएँ, ये रोटी है, ये पूरी प्रोटीन कैलोरीज इस तरह चीज़ें रखी हो ना, जैसे हम लोग रहते हैं, अब जैसे अकेला हूँ तो मुझे कुछ चीज़ मेक करने में या खाने में बनाने में, तो वो ये सारी चीज़ें यहाँ से मिल जाती हैं रेडीमेड, इसमें लें और गर्म करें और खाएँ, लेकिन बहुत अच्छी टेस्टी होती हैं सारी चीज़ें ना, बहुत ज़बरदस्त है। ये भाई बड़ा ज़बरदस्त चीज़ है, ये लेते हैं ये ना, उसमें लगा कर ना ब्रेड में, नाश्ते में या किस टाइम बंदा रात शाम के टाइम अगर खाना ना खाना हो तो ये लगा कर खाए, बड़ा अच्छा है ये सारी यहाँ पर बड़ी अच्छी चीज़ें पड़ी हैं भाई।
ये इन्होंने ना पोटैटो सैलड भी रखी हुई है यहाँ पर। ये मैं तो अपने लिए ये लेने लगा हूँ, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, हार्ट हेल्थी है ना, मतलब क्रोसो ने तो ये बड़ा अच्छा बड़ा मज़ेदार बनता है। ये दूध में डाल के थोड़ा सा नीम गर्म दूध करें उसमें डालें और पीएं। और उसमें ये मैंने इसकी ना प्राइस भी लिखी हुई थी, 4.49, ये $4.49 की। अभी सारे पैने मसाले थे, गर्म मसाले, ठीक है ना, चिल्ली पाउडर थे, ये वो, ये तो घर में अगर आप खाना वाना बनाते हो ना तो फिर वो बेस्ट चीज़ें हैं, सारी पैक है हर चीज़, सारे मसाले बड़े बड़े, ये वो पुडिंग शुडिंग। चम्मच चम्मच, ये हमारे पाकिस्तान में जो मॉल होते हैं उधर भी ऐसे ही चीज़ें मिल जाती हैं, सारी चीज़ें वहाँ पड़ी होती हैं। हमारे पाकिस्तान में मॉल इंटरनेशनल मॉल हो गए हैं, हर चीज़ वहाँ मिलती है। ये डिस्पोजेबल चीज़ें होती हैं इनकी, इसमें चीज़ गर्म करें, इस्तेमाल करें, बाद में फिर इसको वेस्ट कर दें, तो ये बड़ा चीज़ें यहाँ से ना ईजी बंदा हो जाता है देखा। बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स है, ये बड़ी जबरदस्त है, ये जैतून जो है ना ये सेहत के लिए बहुत अच्छा हेल्दी फूड, ये तो सॉसेज हैं सारे। ये देखिए यहाँ पे ना असल में चीज़ों की क्वांटिटी के हिसाब से ना रेट काफ़ी कम हो जाता है, अगर आप क्वांटिटी लेते हैं घर में लेके जाते हैं इकट्ठा तो आपको। ये मैं जिंजर एले यहाँ से पीता हूँ मैं, मुझे ये बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर जिंजर एले, ये बहुत टेस्टी है खाने के बाद कभी या वैसे कभी दिल करे तो ले। ये वहाँ से मुझे मिलता है अपना $3.5 का, लेकिन यहाँ से आप लेंगे अगर 4 पीस लेंगे तो ये आपको मिलेंगे $7 में, तो ये काफ़ी सस्ता पड़ जाता है। तो ये यहाँ पे स्टोर का ये बेनिफिट है कि ये होलसेल टाइप है, इसका इन्होंने क्या रखा हुआ है कि आप क्वान्टिटी ज़्यादा करें तो आपको रेट कम कर देंगे, तो डिस्काउंट रेट मिलता है यहाँ पर। अब मैंने वो एक चीज़ और ली है तो वो भी मैंने डिस्काउंट रेट पर ली है। बेवरेज में ना इनका काफ़ी रेट कम है, टू अगर एक लेंगे तो महंगी पड़ेगी ना, तो ये ना टू लिखी हुई है तो इसमें 1.99 की आपको ना वो बचत हो जाती है, क्योंकि दो ले लें एक बजाय, अगर आपके घर में यूजेस ज़्यादा, खाना पीना ज़्यादा या जूस वगैरह तो आप इसको कम ले सकते हैं और ज़्यादा ले सकते हैं, ज़्यादा ले तो वो आपको बचत मिलेगी। ये आपको मैं रेंडमली सारी चीज़ें दिखा रहा हूँ, मैं तो अपनी वो ग्रॉसरी की थोड़ी सी करने आया था, जो मुझे अफ्तारी के लिए या सहरी के लिए कुछ आइटम दरकार हैं तो वो मैं लेने आया था, तो मैंने सोचा चले आपको ना यहाँ के बड़े जो डिपार्टमेंट स्टोर हैं उनका मैं आपको विजिट करा दूँ। तो काफ़ी अच्छी चीज़ें डिफरेंट हैं, कुछ मुझे आइडिया भी नहीं है कि ये चीज़ें क्या हैं, तो यहाँ पर काफ़ी डिफरेंट हैं और चीज़ों के जो प्राइजेज हैं वो आई थिंक ऐसे ही है कि पाकिस्तान से थोड़े ज़्यादा ही होंगे, क्योंकि वो डॉलर में तो वो हमारी करेंसी की जो वैल्यू उसी हिसाब से तो थोड़ा महंगा पड़ता है, लेकिन चीज़ों में जो क्वालिटी है ना वो बेस्ट है। ये जो स्टोर जहाँ पे आया हूँ ये डिस्काउंटेड है थोड़ा, ये होलसेल में इसमें ज़्यादा क्वांटिटी का लें तो फिर आपको इसका जो है ना फ़ायदा है, जैसे ये जूसेज वगैरह हैं ये मैं यूज़ करता हूँ, मेरे जो घर के करीब है ये मिलते हैं वहाँ पर, और वहाँ पर ये मिलता है यहाँ पर लिखा हुआ है ना 5.69 और वहाँ पर मिलता है 7 point something का, तो ये फ़र्क है ये स्टोर में, तो ये बिल्कुल थोड़ा फासले पर है लेकिन यहाँ पर ना चीज़ें डिस्काउंट रेट पे हैं, ये बड़ा अच्छा है। तो जब आप घर की ग्रॉसरी करते हैं ना तो कोशिश करें कि अपने एरिया के जो डिस्काउंट वाला है ना वहाँ से इकट्ठी चीज़ें ले जाएं, तो वो आपकी काफ़ी अच्छी खासी बचत हो जाती है। जब देखें $2-2, $3-3 जो रेट जो कम है तो वो उससे आपको अच्छा खासा बचत हो जाती है कि आप जो चीज़ें अपने घर में यूज़ हैं नॉर्मली वो आप यहाँ से आप ले सकते हैं। ऐसे स्टोर काफ़ी जगह बने हुए हैं, मैं स्टोर का नाम तो हाईलाइट नहीं कर रहा तो मुझे आइडिया नहीं है कि वो, मैं बल्कि बता दूंगा आपको कहाँ पे है ये हमारे इस एरिया में काफ़ी अच्छा स्टोर है ये, और यहाँ करीब में ना हमारे एक पाकिस्तानी स्टोर बना हुआ जिसमें हमारी सारी आइटम जो पाकिस्तानी आइटम है ना वो मैं आपको दिखाऊंगा, उसमें हमारे जो पाकिस्तान के टाइप के सारे मसाला जात और ये वो पड़े होंगे, तो ये बड़ा अच्छा मुझे लगा स्टोर है ना, इसकी जो डिफरेंट चीज़ लगी कि इसका रेट बहुत मुनासिब। ये सारी फ्रोजन आइटम जितनी पड़ी हुई हैं ये देखे पूरी
सिस्टम भी लाइन है इनकी, तो सारी जो आइसक्रीम और इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं सारी यहाँ बड़ी बड़ी हैं। मैं एक दिन पहले इसमें आया था, थोड़े दिन पहले तो मुझे कुछ चीज़ नहीं लेनी, मैंने एक चीज़ लेनी थी, उस समय बहुत रश था। जिस टाइम मैं अभी आया ना, इस टाइम पर रश वाला जो है ना वो थोड़ा नहीं है, वो रश नहीं है इस टाइम, तो इसलिए मैं ज़रा ईजिली फिर रहा हूँ और मैं सारी वीडियो जो है बना ली है। We have an al fresco assorted chicken sausage, only $3.99 each, $7, and that's a steak of a dollar. Butterball, 93 per pound package, and that's a steak of a dollar. Next shoppers, we have golden matches. Oof. तारे मीरे का तेल, ये देखें जी तारे मीरे का तेल है, बहुत लग रहा है सब पाकिस्तानी चीज़ें बड़ी हुई हैं। ये गोरे इधर नहीं आते, यहाँ पे सिर्फ देसी आते हैं, क्योंकि ये इलाका सारा देसियों का है ना, तो यहाँ पे सारा वो पूरा ही वो उन्हीं का सामान रखा हुआ है, और यहाँ वो शॉपिंग करने में वही आते हैं। देखें ना नेशनल के जो बिरयानी मसाले और हलीम मसाले और वो क्या मसाले, कसूरी मेथी, ये देखें कसूरी मेथी, ये जनाब माशाल्लाह न्यूयॉर्क में इन्होंने ना पूरा पाकिस्तानी सामान इन्होंने रखा हुआ है यहाँ पे, और इनका जो देसी यहाँ से फुल अच्छा इनकी शॉपिंग करते हैं, और रेट भी इनके ठीक है, रेट बड़े अच्छे रखे हैं, मुनासिब रेट में इनका चीज़ें। तो खैर ड्राई नट ने ये हमारे मसाले मिर्चा मुर्चा ऐसी मिर्चा खाने नहीं छटियाँ न्यूयॉर्क चाह के भी, या मिर्चा खा खा के ना साढ़े दिमाग ख़राब हो, मिर्चें नहीं खानी, मैं वैसे मिर्चें नहीं खाता बहुत कम। ये देखो गुड़, गुड़ भी इनके पास है, ये पता नहीं क्या है, ये वो शक्कर है, तो ना एक शक्कर और गुड़ है, ये सारे डब्बों में पैक है, और यहाँ पे देखते हैं कि ये जो गुड़ है ये 1 kg कितने का मिलता है, इसका रेट क्या, कहाँ पे लिखा हुआ है इसका रेट, हाँ ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है जनाब 4.99 पर kg, वो लिखा हुआ है, ये देखिए $4.99 मतलब $5 का ये 1 kg है गुड़ यहाँ, ठीक हो गया। शक्कर भी है इनके पास, हाँ जी सेम रेट ही है, इससे बोला छिलका भी गया ना को उसे। ये मैंने दो चीज़ें ली, एक मैंने ब्रेड ली है रोटी ताकि मैं सालन गर्म करूँ, इसको गर्म करूँ खा लूँ, और साथ में मैंने शक्कर लिया देसी शक्कर, इससे मुझे ज़्यादा मज़ा आएगा। ले जी मैं ले आया अपनी सामान जो है ज़िंदगी की सामान की चीज़ें जो मैंने ला कर रखी हुई थी पहले, कुछ चीज़ें जिसमें फल छल लेके आया हूँ, एप्पल हैं कुछ वो ले आया जो मैं पीता हूँ, जिंजर एल वगैरह इस तरह की सारी चीज़ें जो है ना, मैंने वहाँ से शक्कर भी ले ली है, ठीक है, क्योंकि मैंने शक्कर का भी कभी कभी डालने का दूध में डालने, या ब्रेड ली मैंने, पानी था और दूध था, और सारी चीज़ें जो है ना मैंने कोई चॉकलेट ली हैं, या मैंने कोई फ्रूट वगैरह ले लिया, खजूरें ले ली हैं, ये सारी मेन चीज़ें, ठीक है, तो ये मैं चीज़ें परचेज करके लाया हूँ। ये बड़ा अच्छा होता है, ये दूध में डाल कर पीते हैं, तो मैंने सोचा चले आज आपको भी मैं बता दूँ कि ये सारी चीज़ें मैं परचेज कर लाए हैं, और अब मैं मेरे 5-7 दिन जो है वो निकल जाएंगे। ले जी मैं ग्रॉसरी की शॉपिंग कर रहा हूँ, तो आपने देखा कि कैसे मैंने मार्केट में जो है ना वो फिरता रहा हूँ, और मैंने कुछ थोड़ा सामान लिया, ज़्यादा नहीं लिया, अपनी ज़रूरत ज़िंदगी की जो चीज़ें मुझे इसमें अफ्तारी में सहरी में मुझे जो चाहिए वो चाहिए, क्योंकि अब वो खाने का जो शेड्यूल है वो थोड़ा सा चेंज हो गया, क्योंकि पूरा दिन कुछ खाना नहीं है, तो उतनी ही चीज़ें महीना अब चलेंगी जितना कि रूटीन में सहरी में और अफ्तारी में। पराठे तो मैं पहले ले आया था, इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं, दूध शूद पानी वगैरह की आइटम, फल वगैरह इस तरह की चीज़ें जो ना फ्रूट वगैरह सब ले आए हैं, तो इसे जो है ना मेरा वो रूटीन चल जाएगी कि मेरा जो ये दिन है अफ्तारी का और सहरी का जो रमज़ान का महीना है ये मेरा शुरू हो जाएगा। ये तक मेरे पास जो सामान है ये तकरीबन आई थिंक ये 1 week चलेगा, तो नेक्स्ट वीक जाके वहाँ से फिर सामान ले आएंगे, क्योंकि वहाँ पर हफ्ते इतवार को कुछ ऐसा सेल वगैरह लगती है, पाकिस्तानी ग्रोसर भी है, पाकिस्तानी ग्रोसर से कुछ सामान लूँगा मैं अपना ना थोड़ा मैनेज कर लिया मैंने, तो मैं आप सब लोगों का बड़ा दिल कर रहा था कि सामान लिया तो वहाँ से कुछ सामान को पैकेट बनवाऊँ बनवा कर, जैसे कि रूटीन में पाकिस्तान में हर साल करते हैं कि वहाँ से वो उसके पैकेट जो होते हैं जो राशन वाले वो तैयार करूँ और यहाँ पे भी तकसीम करूँ, लेकिन यहाँ पे मुझे ये पता ही नहीं है कि यहाँ पे देना किसको, क्योंकि यहाँ पर नज़र ही कोई नहीं आता, कोई ना कोई ऐसे कोई लोग इधर आते हैं कि जो हमारे घर की बैल लेके बताएं कि हमें कुछ चीज़ चाहिए, तो लिहाजा यहाँ पे थोड़ी सी मिसिंग हुई, लेकिन मैंने घर वालों को कहा कि वो ये सारा काम करें। चलें मुझे डॉक्टर फैसल को इजाज़त दिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, आपकी दुआओं से और आपकी भरपूर दुआओं से,
जैसे जैसे मैं चल रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, वो मेरा दिल कर रहा है मैं आपके साथ जुड़ा रहा हूँ, तो मुझे अच्छा लग रहा है। तो आप भी अपनी दुआ मुझे याद रखें रमज़ान के महीने में, और मैं भी आपके लिए ढेरों दुआएं करता हूँ। मुझे डॉक्टर फैसल को इजाज़त दीजिए, मिलते हैं, टेक केयर, बाय बाय।